फ्रेंड्स बोलो। हेलो फ्रेंड्स। आज हम आपको डिफरेंट एनिमल साउंड सुनाएंगे। साउंड है ना? हाँ चलो लेट्स स्टार्ट। चलो कैट से सुनाओ। कैट के साउंड। एंड डॉग। वेरी गुड। गोट। वेरी गुड। काउ। गुड। डक साउंड। डक। डक कैसे करती है? वेरी गुड। एंड हॉर्स। हॉर्स। हाँ बताओ। नहीं रॉन्ग। हॉर्स कैसे करता है? हाँ वेरी गुड। अब बताओ टाइगर। ऐसे डरा देता है। अच्छा। एंड गोट। गोट। ठीक है। और मो कौन करता है? मो वेरी गुड। काउ करती है। अब बताओ। अब और क्या बताओगे आप? और मुर्गा देखते हो आप? मुर्गा कैसे करता है सुबह? मुर्गा कैसे करता है गुड्डा? रोस्टर। अरे वाह भाई वाह, वेरी गुड। रोस्टर कैसे करता है? इधर देखो, बताओ रोस्टर कैसे करता है? अरे वाह, क्लैपिंग करो, क्लैपिंग करो। वेरी गुड। अच्छा चलो बाय कर दो अब फ्रेंड्स को। बाय फ्रेंड्स। इधर देखो, बोलो फिर मिलेंगे। बाय कर दो। बाय बाय।